Okay, so welcome everyone. Welcome to this new series of sessions which we are starting to maybe think about. So, you know, every age in human life has its own challenges. And we wanted to make this space available to people or youngsters who are in the age group of 18 to 28. Specifically, we also have other sessions where we are just targeting like all of us can come together, does not matter which age group, but these sessions are thought of only for those who are in the age group of 18 to 28, so that we can, you know, focus on only those issues, those challenges, and try to invoke questioning and reflections on those issues which are specific to this age group. Oftentimes, we find that we are not finding a suitable space to share our challenges. We cannot talk much with our parents many a times. You know, we don't feel comfortable. Many times, we want to talk to our friends, but even our friends, many a times, they don't take that level of sincerity to hear us out and to invoke reflections in us. You know, baat to sab sun lete hain. सुनने के लिए तो हमारे पास बहुत लोग हैं, लेकिन होता क्या है कि सही तरह से गाइड करना या सही तरह से क्वेश्चनिंग इन्वोक करना ये हमारे जीवन में बहुत कम लोग कर पाते हैं. तो द विजन बिहाइंड दीज सेफ स्पेसेस टू शेयर इज दैट वॉट एवर बर्डन वी मे बी गोइंग थ्रू, वॉट एवर चैलेंज, डिफिकल्ट सिचुएशन, मेंटल इमोशनल इशू आई मे बी गोइंग थ्रू, आई कैन पुट इट फॉरवर्ड that this is what is going on in my head, and I want a clarity in this situation. So what is the way ahead? One can just put it forward for collective sharing and reflection, and maybe others in our group have gone through similar experiences. They have something to share. We may have something to share to invoke reflections there. So that is the auchitya, that is the vision. And with that, there is no structure to this session. इस session का कोई structure नहीं है, as such कोई agenda इसके अलावा नहीं है. तो हम हिंदी English दोनों languages का use कर सकते हैं जिसमें हम comfortable हैं. और just we can take it in any direction which we feel resonating with, जो हमारे लिए suitable है, जो भी direction जो हमें beneficial लगती है, हम उस direction में इसको लेके जा सकते हैं. या so yeah, anything to add, Taru? No, I think that's a good start, like good introduction. So, So Akash, Akshat, we have two Akash here, Akash Kumar and Akash Suman. So, welcome everyone. And jab bhi aapko lage aap share karna chahte hain kuch, please unmute and share. And it's all right to take pauses in between. It's all right if we have moments of silence in between. It's not necessary to just keep on talking all the time. So if you are pausing to reflect, pausing to maybe think, what should I share? That's completely, welcome. Yeah, Akash and Akshat, both the Akashas and Akshat and Sambhav. So would you like to begin with maybe sharing why are we here? Something must have resonated in the title, in the topic, and that's why you are here and not anywhere else. So would you like to share anything? Okay. Akashji, it's okay. You can be here for listening. Aisi koi baat nahi hai. So whoever feels like sharing that why am I here? What is the expectation from the session? Would you just like to unmute and share?
Yeah, Monica, basically, you know, I have a question from someone like a 18-year-old person who was unable to come for the sessions. He had some class, but while I think everybody is getting comfortable, maybe I can just discuss that. So the person said that, you know, like right now, obviously it's not that blatant, but he's in 12th grade. And there's somebody in his class, and whenever he sees him, he wants to kind of trouble him. As in, the person who asked the question said that, you know, main jabhi bhi kisko dekhta hu, when A sees B, he gets like so kicked to kind of trouble him, make fun of him, and, you know, kind of ridicule him even. And that gives him a lot of joy. Matlab uski shakal dekh kar hi usko shuru ho jata hai ki main isko tang karun types. And he has also been made aware by the school counselors, like, you know, this thing has been continuing for about 3 years, that, you know, that person who you're doing this to, you know, kind of is going undergoing depression and stress and stuff. But, and that person in general is quite sensitive overall as a, you know, kid or a young adult, but he's unable to stop himself because it gives him such a high. And he's like, I don't know what is it with that person specifically that I'm not able to control. And, you know, people have even quoted it as like maybe bullying, right? Like, probably recently they had some kind of, you know, like that farewell, not officially by the school and stuff. Or maybe I think he ended up kind of making fun of that person, and the other person got really, you know, stressed. Ki hadd hai teri, you know, at the end also you could not come out of it. So he was himself surprised to see that, why do I go there? You know, it's like there's something in him that does something, and there's also a part of him which gets surprised by his own actions. And yet, you know, he was asking me, is it some old past life thing that maybe he has troubled me? So I don't know whether looking for validation or excuses. So it's not a very clear-cut thing, and it was like a very simple things, so if we can just maybe comment or discuss that. Yeah, if you have any other questions, you could ask me. Thank you. Yeah. Anyone, agar aapne jo Taru ne share kiya abhi, if any one of you resonated or has felt something like that, if you'd like to share or comment. I would like to say something. Haan, Sambhav. तो होता क्या है कि लाइक हमारे जैसे हम किसी कॉलेज में है या हम कहीं स्कूल में है, तो क्या होता है कि ग्रुप्स फॉर्म हो जाते हैं. और ग्रुप्स में क्या होता है कि लाइक माइंडेड इंटरेस्ट होते हैं, लाइक मतलब सिमिलर इंटरेस्ट होते हैं, उसके बेसिस पे सिमिलर ग्रुप्स बन जाते हैं. तो जैसे पर्सनली मेरे साथ क्या हुआ कि व्हेन आई वाज इन एमबीए, तो मैं ये एक्सपीरियंस करना चाहता हूँ. बुलिंग तो नहीं है ये, मतलब इट्स नॉट, देखिए डेलिबरेटली किसी ने बुली किया हो, बट वो कहते हैं साइलेंट ट्रीटमेंट. तो दिस इज काइंड ऑफ अ बॉयकॉट थिंग दैट हैपेंस, कि कभी कभी क्या होता है कि आप डायरेक्टली किसी को आप उल्टा नहीं बोल रहे हो, या आप किसी के साथ मिसबिहेव नहीं कर रहे हो, बट आप उसको अटेंड नहीं कर रहे हो. यू आर नॉट गिविंग अटेंशन टू दैट पर्सन, एंड एवरीबडी इज डूइंग द सेम. तो पर्सनली मैं उस दौर में आई वॉज अ बट ऑफ द एक्ट, कि मेरे ऊपर सारी बॉयकॉट कर रहे थे. तो ये चीज मुझे बुलिंग जैसा ही लगा, क्योंकि everybody has a human tendency to talk to somebody, चाहे वो किसी भी चीज पे बात करे, चाहे वो maybe कोई एकदम ही गलत चीज पे या किसी ऐसी चीज पे वो एक साथ है, लेकिन एक साथ होने फीलिंग जरूर होती है. तो आई थिंक ये चीज मैं जरूर सामने लाना चाहूंगा कि काफी लोगों के साथ होता होगा कि they are boycotted or they are not talked to. Anyone else? And it feels really big, you know, when it's happening, it feels huge, it feels traumatic, right? Like somehow, because so much of us is outside, right? Okay, what is the other doing? How are the people receiving me? What's wrong with me that they would do that? So what Sambhav shared, like, I really liked it, that, Anyone else has anything to reflect upon on the sharings, on the two sharings? Yeah, Akshat, would you like to unmute and share if you're comfortable?
थोड़ा सा क्लियर हो जाता है व्हेन यू स्पीक आउट रादर देन इन द चैट विंडो. Yeah, Akshat, are you unmuting? Or if you are uncomfortable, you don't want to share, that's also okay. You can't. Okay, that's okay. Perfectly fine. Yeah, so I think this insensitive behavior, whether I am doing it towards anyone else or whether someone else is doing it to me, it's pretty common. It's very, very common in our society, in our world, the world that we live in. Even within the family, in the close group, चार लोगों के साथ जिनके साथ मैं रहती हूँ, it's I think हमने इसको एक हमने ये सोच लिया है कि life तो ऐसी होती है, you know, people are like that, you know, and that's why we really question it and really take a stand for it. That it's not nice to be treated that way. So हमें लगता है कि ये तो सबके साथ होता है, मेरे साथ भी हुआ, उसमें ऐसा क्या बड़ा हो गया. नो सो हमने हमारी जो यूजुअल रोजमर्रा की जिंदगी है उसमें हमने इनसेंसिटिविटी को घर बिठा लिया है. हमने बोला है कि हाँ तू रहे, यू नो यू आर अलाउड कम्प्लीटली, एंड दैट इज आवर दैट इज वॉट लाइफ इज अबाउट. इट्स अबाउट टॉलरेटिंग द इनसेंसिटिविटी, यू नो. एंड फिर मैं काइंड ऑफ इन अ रिवेंज, आई डोंट इवन नो दैट आई एम टेकिंग रिवेंज. And that is what happens, that if somebody has been insensitive to me, mostly I end up being insensitive to others also and towards myself. Wo pata bhi nahi lagta, unconsciously ye game chal rahi hoti hai. So what to do, you know, what is the resolution? Because we see insensitivity, I see it in me, I see it in the other, and I see that it is a part of the life. What can be done about it? Can we do anything about it? You know, first of all, can anything be done about it? What would be the prerequisite for any further movement in this process? You know, that I see insensitivity. First of all, there should be a recognition ki insensitivity hai. सबसे पहले तो मुझे ये नहीं कि ये तो मेरी जिंदगी है, मैं तो ऐसे ही जीता हूं. तो अगर वो है तो कोई बात करने का यहाँ पे मुद्दा ही नहीं है, मतलब हमें नहीं करनी बात, है ना, क्योंकि मैं तो ऐसा ही हूं, मैं तो चेंज होना नहीं है. बट व्हेन आई सी दैट इट इज बॉदरिंग माय इनर पीस, इट इज मेकिंग मी ट्रबलसम, इट इज ऑल्सो ट्रबलिंग द अदर, एंड आई वॉन्ट टू डू समथिंग अबाउट इट. जैसे तरु ने बोला कि इवन दैट फेलो हु इज इन 12th ग्रेड हु फील्स लाइक देर इज अ जैसे ही वो दूसरे बंदे को देखता है, he feels invoked. When he, if he is having a good time feeling invoked and doing all the drama that he is doing, there's hardly anything one can do about it. And what will happen, eventually what happens with us is that life gives us so many blows that ultimately वो कुत्ते की पूंछ जैसे होती है ना, धीरे धीरे straighten up होने लगती है. That is what we go through, है ना, slaps and blows from life. But if I have become aware of this situation, that I feel propelled, compelled to bother the other person, and I know that it is insensitive, then I can maybe walk this path, you know, of discovery. कि ये क्या माजरा क्या है, you know, कि as if कि मेरे हाथ में मेरे खुद के movements नहीं हैं. So there, first of all, I feel that there needs to be a willingness in us. You know, to understand what is insensitivity, what is the root of it, and then also to discover what is real sensitivity. You know, so without this willingness, nothing can happen. अगर मुझे पानी से प्यार ही नहीं है और ना ही मैं पानी के पास जाना चाहता हूँ, मुझे लगता है मैं सूखा बिल्कुल ठीक हूँ, है ना, I don't want to learn swimming, I don't want to go near water, then who can actually make me learn swimming or anything, surfing the waves. So mere ko ab aisa lagta hai ki ek willingness first of all honi bahut zarurat hai, hai na, ki mujhe kuch dekhna hai, mujhe kuch karna hai iske bare mein. Aur agar main bahut satisfied hu ki main to aisa hi hu, dusron ko change hona hai to ho le, to kuch is aspect mein no conscious step can be taken. That's what I feel, you know. I don't know.
जैसे बुलिंग में पर से यूजुअली यू नो बिकॉज द फॉर द वन हु इज डूइंग इट ऑन द फेस ऑफ इट इट सीम्स लाइक यू नो यू लाइक सांबा वाज सेइंग देयर इज अ ग्रुप राइट एंड इट सीम्स लाइक ओ यू जस्ट हैविंग फन राइट कि इतने सेंसिटिव होने की दूसरे को जरूरत क्या है लाइक ही सेड दैट यू नो इफ ही सेज एनीथिंग इफ ही रिटॉर्ट और सेज कि व्हाई आर यू डूइंग दिस वी जस्ट से कि यू नो व्हाई आर यू बीइंग अ गर्ल है ना मतलब उसका भी हम उसकी प्रोटेस्ट का भी हम मजाक उड़ा के वो कर देते हैं तो वो वहां पे लाइक यू आर सेइंग विलिंगनेस अगर नहीं है जो कि मोस्ट केसेस में नहीं होती यू नो इन द स्कूल एंड ऑल इट्स जस्ट अबाउट अगेन द गैंग्स एंड द ग्रुप्स एंड स्पेशली ऑब्वियसली इफ समबडी इज यू नो लाइक अ बिट डिफरेंट लाइक से इफ ही हैज मोर वेट और यू नो ही हैज व्हाटएवर सो उसका अगेन यू बिकम ब्रांट ऑफ लॉट ऑफ जोक्स सो या और एक और बात जो इसने आपने संभव ने शेयर करी, दिस वांटिंग टू रिलेट, है ना, वी वांट टू रिलेट विद अदर पीपल, है ना, समहाउ आल्सो ओइंग टू द, आल्सो इफ वी गो टू द सोर्स ऑफ इट, ओइंग टू द फैक्ट दैट वी आर ऑल वन अपार्ट फ्रॉम अवर अपियरेंसेस, वी वांट टू रिलेट विद अदर पर्सन, वी वांट टू यू नो हैव अ फ्रेंडशिप विद पीपल इन माई क्लास और इन माई ग्रुप. एंड जैसा कि संभव कह रहा था कि फिर कोई भी बात को, क्योंकि आई वॉन्ट टू रिलेट, तो मैं ऐसी ऊल जलूल बातों को एक वो बना लूंगा कि चलो कुछ तो है मेरे पास डिस्कस करने के लिए, यू नो वेयर आई फील दैट आई एम रिलेटेड टू दिस कम्युनिटी, है ना. सो आई थिंक देयर ऑल्सो वी आर ऑलमोस्ट इन अ कैच टू टू सिचुएशन की करना भी चाह रहे हैं बट कोई वर्थ वाइल टॉपिक मिलता नहीं है डिस्कशन का या बात करने का, तो हम उल्टी पुल्टी बातों में ही गॉसिप्स में यू नो इन्वॉल्व रहते हैं कि चलो इसी बहाने एक कम्युनिटी तो मिली, यू नो इसी बहाने एक एक सपोर्ट स्ट्रक्चर तो मिला कि मैं किसी को अपना दोस्त कह सकूं कि मेरे भी दोस्त हैं. एंड ऑल्सो दिस नॉट वॉन्टिंग टू बी अलोन, है ना, ये भी हम सबको बहुत खाता है दैट रिलेटिंग टू एवरी वन इज अनदर एस्पेक्ट बट बींग ऑल बाई योर सेल्फ इज ऑल्सो एन एसेंशियल पार्ट ऑफ ह्यूमन लाइफ, है ना. अगर हम अपने साथ अकेले नहीं रह सकते, अगर हम अपने को टॉलरेट नहीं कर सकते, स्टैंड नहीं कर सकते, तो आई थिंक वेन एवर इवन इफ आई एम विद द अदर पर्सन आई विल बी एक्चुअली डूइंग मोर हार्म देन गुड टू दैट सर्कल ऑफ फ्रेंड्स. जस्ट बिकॉज आई ट्राई टू यूज देम एज अ हैंडीकैप कि नहीं नहीं मैं अलग नहीं रह सकता तो चलो जो गलत काम में ये इन्वॉल्व है मैं भी हो जाऊं, यू नो. सो देयर ऑल्सो वी हैव टू सी दैट वाई दिस फियर ऑफ बींग अलोन, यू नो वाई वाई नॉट वॉन्टिंग टू एक्सप्लोर ऑल बाय वन सेल्फ. और उसका भी काफी रिडिक्यूल किया जाता है कि ये तो अकेला ही घूमता है ना, अकेले मत घूम रहे, अकेला क्यों घूम रहा है, आजा आजा मैं चलता हूँ तेरे साथ, यू नो उसको भी काफी उस नेगेटिव सेंस में बोला जाता है कि अकेले जाएगा क्या, अरे मैं भी चलता हूँ साथ में, यू नो. तो काफी इंटरेस्टिंग है हाउ वी आर नॉट इवन नोइंग वी आर इन्फ्लुएंस्ड फ्रॉम ऑल द साइड्स. So Monica, there was this comment from Akshat, I think, na, how to, I think he wants to say no if people around us are real. How to know if people around us are real? As in maybe fake or real, like maybe that's what he meant, yeah. अक्षत, फेक का क्या मतलब होता है और रियल का क्या मतलब होता है, अगर आप थोड़ा सा बताना चाहो. आप अनम्यूट नहीं कर सकते हो तो आप चैट में जब भी यू आर कंफर्टेबल राइटिंग तो आप उसको राइट करो कि व्हाट डू यू मीन व्हेन पीपल आर फेक एंड व्हाट आर यू सेइंग व्हेन पीपल आर रियल. आर यू मीनिंग दैट देर इज अ ट्रांसपेरेंसी कि जो बोल रहे हैं, जो आपके सामने बोल रही हैं वो आपके पीछे भी बोल रहे हैं, और दे आर लाइक इन द सेंस दैट दे आर नॉट बैक बाइटिंग अबाउट यू, और व्हाट यू रियली वॉन्ट टू से बाय बींग फेक और रियल. तो अक्षत आप कह रहे हो कि दे जनरली कीप साइलेंट एंड दे टेक एडवांटेज ऑफ अस,
तो क्या हम इतने बेवकूफ हैं कि हमें पता है कि वो हमारा एडवांटेज ले रहे हैं और हम तब भी उनको लेने दे रहे हैं एडवांटेज? इतने यूजुअली हम बेवकूफ होते नहीं है, मैं इसलिए आपसे पूछना चाह रही हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें पता होता है कि ये बंदा मेरा एडवांटेज उठा रहा है ना? और अगर पता है तो आई विल टेक अ स्टेप बैक, आई विल मेक अ डिस्टेंस फ्रॉम दैट पर्सन. तो अगर आपको पता भी है कि वो मेरा एडवांटेज उठा रहा है और आप उठवा भी रहे हो, हाँ आप बुली अपने आप को करा भी रहे हो, तो कहीं ना कहीं आपका वो कोई सेल्फिश उसके साथ रीजन अटैच्ड होगा, है ना, कि ये दोस्ती बनी रहे. कुछ ना कुछ तो होगा, तो वहां थोड़ा सा आपको इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा कि क्या है मुझे जो इस बंदे से चाहिए कि मैं जानते हुए कि ये बंदा फेक है तब भी मैं इसको छोड़ नहीं पा रहा. हाँ मैं समझ रही हूँ, आप कह रहे हैं बाय सम मींस वी आर कनेक्टेड फ्रॉम विद देम, हाँ तो यू आर सेइंग दैट मे बी दे आर पार्ट ऑफ योर सर्कल और फैमिली और रिलेशन एंड यू नो दैट दे टेक एडवांटेज ऑफ यू, है ना. तो आस्क योर सेल्फ दिस क्वेश्चन कि क्या मैं इतना बेवकूफ हूँ कि जानते हुए भी कि ये बंदा मेरा फायदा उठा रहा है मैं उठाने दूंगा? इतने बेवकूफ तो नहीं होते हम, कहीं ना कहीं तो कुछ दाल में काला है. ओके, सो यू आर सेइंग कि आप और आपका दोस्त फ्रेंड हॉस्टल में रहते हैं और अब उसके भैया आ गए हैं साथ में रहने, तो आगे और बताइए, कुछ समझ नहीं आ रहा. अब वो दोनों साथ हो जाते हैं और मैं अकेला, बहुत बढ़िया. तो वो किस चीज में साथ हो जाते हैं? क्या सत्य के मार्ग पे साथ हो जाते हैं या उल जलूल की बातों में साथ हो जाते हैं? जैसे एक होता है सिगरेट पीने में साथ हो गए, अल्कोहल पीने में साथ हो गए, गॉसिप करने में साथ हो गए, किन चीजों में साथ हो जाते हैं? एवरीथिंग. तो अगर बाथरूम जाना होगा तो बाथरूम भी साथ में जाएंगे आप कह रहे हैं? थोड़ा क्लियर क्लियर बताइए अक्षत जी, ये समझने में बहुत मुश्किल होती है. और जब आप अकेले पड़ जाते हैं, इमेजिन कीजिए कि चलो सब में सब हर चीज में वो इकट्ठे हो गए, अब आप अकेले हैं, तो उस अकेलेपन से क्या चीज है जो आपको बहुत परेशान कर रही है? अकेलापन इतना क्यों परेशान कर रहा है? यूजुअली ये होता है कि हमारे पास कुछ सार्थक करने के लिए होता नहीं है, है ना. मेरे पास कुछ भी नहीं है जो मुझे करना है जीवन में, ऐसी कोई चीज नहीं है जिसमें मैं अपने आप का अपना समय देना चाहूं, तो इसलिए अब पता ही नहीं कि मैं उस खाली समय के साथ करूं क्या. कि पहला तो वो दोस्त मेरे साथ था तो टाइम समय कट जाता था, है ना. अब वो दोस्त को दूसरा दोस्त मिल गया तो अब मेरे पास इतना खाली समय है, मैं बिल्कुल अकेला, तो अब मैं उस समय का क्या करूं? क्या ये सोच रहे हैं आप? अच्छा, तो अभी आप कह रहे हैं कि वो एक दूसरे का ध्यान रखते हैं, दे केयर ऑफ ईच अदर, वॉट एवर इज मीन्स बाय मीन मेंट बाय केयर. क्योंकि मुझे लगता है कि एक दूसरे को गलत जगह खींचना केयर नहीं है. दैट्स व्हाई आई एम सेइंग कि जो भी आपको लग रहा है कि वो दे केयर ऑफ ईच अदर, दे टॉक टू ईच अदर, दे बैक बाइट अबाउट यू, दैट्स ओके, एंड आई ऑटोमेटिकली बींग विक्टिम. ठीक है, तो मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ कि जब वो दोनों इकट्ठे हैं, उनके पास है कुछ करने के लिए, चाहे बेशक वो गॉसिप ही है, अब आप अकेले हैं, आपके पास बहुत समय है, हाँ, आप क्या करते हैं उस समय के साथ? आधे टाइम तो ये सोचते होंगे कि ये मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं, वो मैं समझ गई आपकी बात. बाकी समय में क्या करते हैं, या बाकी बचता ही नहीं कुछ समय, है ना. पूरा दिन भी हो सकता है इसी में निकल जाता हो, क्योंकि ऐसी चीजें जब हावी होती हैं तो पूरा घुमा देती हैं अंदर से इंसान को, है ना. तो ऐसा भी हो सकता है कि मैं पूरे दिन ही इन दोनों के बारे में सोचता रहता हूं. अच्छा, तो आप पूरे दिन इनके बारे में सोचते हैं, तो आप अकेले तो नहीं दिख रहे मेरे को, आप तो साथ में ही है उनके, है ना. अकेलेपन का मतलब है आप अकेले हैं, बट अभी जिस तरह से आप बता रहे हैं कि आपके दिमाग में उन्हीं के बारे में बातें, वो नहीं तो कोई और,
है ना, उनके बारे में बातें चलती रहती हैं, चलती रहती है, चलती रहती है, तो क्या इसको हम अकेलापन कह सकते हैं? पूछिए अपने आप को। क्या इस सिचुएशन को आप ये कहेंगे मैं अकेला हूं, क्योंकि आपका दिमाग तो उन लोगों की बातों से भरा है, उन लोगों के बारे में भरा है ना, आपके आपका दिमाग अपनी खुद की कहानी से भरा हुआ है। तो जरा सोचें इस बारे में, थोड़ा रिफ्लेक्ट करें, क्या इसे हम अकेलापन कहते हैं? लग नहीं रहा कहीं से भी। एक्चुअली क्या होता है ना कि अब उनके भैया भी आ गए हैं, तो वो दोनों काफी टाइम आगे बिताते हैं, प्लस मेरा भाई मतलब मेरा फ्रेंड वो उनकी कई बातों से इन्फ्लुएंस भी हो जाता है। मतलब मैं आपकी आवाज नहीं आ रही अक्षत जी। हाँ अक्षत जी, आपकी आवाज बीच में कट गई थी। लेट मी रिपीट व्हाट यू शेयर्ड। आप कह रहे हैं कि आपका जो दोस्त है अब वो एक ग्रुपिज्म करके अलग उनके साथ हो जाता है, और उनकी चाहे जो भी गलत सही बातें जो भी है उनसे इन्फ्लुएंस होने लग जाता है। उसके बाद आप बताएं क्या कह रहे थे जी, ये अटक जा रहा था। कहाँ तक बताया था मैं? आपने बताया कि एक ग्रुपिज्म होके वो दोनों अलग हो जाते हैं और एक उस एक दूसरे की बातों से इन्फ्लुएंस भी होना लगता है, आपका दोस्त भी इन्फ्लुएंस हो जाता है बातों से। अब आगे आप बता रहे थे जब कट गया था, बताएं। तो जो मैं अपने फ्रेंड के साथ रिलेशन है वो वैसा नहीं है जैसा पहले था। बिल्कुल। और जैसा अब वो काफी मतलब मैसी हो गया है, बहुत मतलब खराब हो चुका है पूरी तरीके से। समझ रही हूँ। हाँ, तो आप जो कह रहे हैं कि फ्रेंड के साथ जो पहले एक तरह का रिलेशन था, जिस तरह से आप समय एक दूसरे के साथ व्यतीत करते थे, वो अब नहीं है, वो अब नहीं है, है ना? और वो आपको याद आता है वो समय, क्योंकि वो एक दूसरे के साथ रहना, बात करना अच्छा ही लगता है ना? लेकिन आपको अब जो समय मिल रहा है, आप उसको जो व्यर्थ गवा रहे हैं इन बातों में, ये सोच के कि हाय वो समय कितना अच्छा था, है ना? बार बार वही याद आ रहा है पहले का समय कितना अच्छा था। तो अब हो क्या रहा है कि ये सोच सोच के कि पहले का समय कितना अच्छा था, हम ये जान नहीं पा रहे कि ये फ्रेंड का दूर होना एक्चुअली में मेरे लिए कुछ शुभ हो सकता है। हाँ, ये एक्चुअली स्कूल टाइम से ही अपने फ्रेंडशिप थी। बिल्कुल, मैं आपका दर्द समझ रही हूँ, आपका दर्द मैं समझ रही हूँ, क्योंकि कोई भी फ्रेंड जिसको हम बहुत एक ज्यादा टाइम से जानते हैं, अगर उसके साथ हमारा रिलेशनशिप चेंज होता है ना, तो थोड़ा दुख तो होता है, क्योंकि उसके साथ अच्छा लगता था, है ना? जब हम एक दूसरे के साथ एक दूसरे को जानने लगते हैं, बात बात करते हैं, समय व्यतीत करते हैं, तो अच्छा लगता है ना? तो अब आप उस अच्छे लगने को मिस कर रहे हैं। आपको लगता है कि अब कैसे अच्छा लगे उसी तरीके से जो पहले लगता था, है ना? तो देखते हैं हम इसमें कितनी दूर तक जा पाते हैं। देखो, आपको लगता था कि आपके फ्रेंड के होने से आपको अच्छा लगता था, है ना? नहीं, एग्जैक्टली वही नहीं है। मतलब जो दोनों का इन्फ्लुएंस है, जो दोनों का ग्रुपअप है, वो उसमें मैं नहीं हूँ, और एक ही असल में हम सिर्फ तीन हैं। तो अगर उनको कहीं जाना है तो वो दोनों चले जाते हैं, और अगर मेरे को कहीं जाना है तो मैं इनको लेके जाता हूँ। अच्छा, ये सब चीज मैं समझ रही हूँ। तो आप जब जाते हैं और इन दोनों को लेके जाते हैं, क्या वो दोनों आपको बोलते हैं हमें लेके जाओ? नहीं, मैं अपने तरफ से अप्रोच करता हूँ। आप अपनी खुशी से जाते हैं, आप अपनी खुशी से उनको इनवाइट करते हैं कि चलो चलते हैं। बिल्कुल, है ना? तो ये तो आपकी चॉइस हुई ना, इसको समझिए जरा, है ना, कि ये मेरी चॉइस है
कि जब किसी दूसरे बंदे को कहीं जाना होता है वो अकेले चला जाता है, खुश है उसमें। लेकिन क्योंकि मेरे को पसंद लगता है उनके साथ जाना, तो मैं उनको इनवाइट कर देता हूँ और मैं उनके साथ भी एंजॉय करता हूँ। ठीक है। और दूसरा एक और भी तरीका, आप अपने इन चीजों पे विचार करिएगा, ठीक है, कि जब आप कभी कभी अकेले भी जाना चाहें, अपने आप को अलाउ कीजिए वो एक्सपेरिमेंट करने के लिए, कि चलो आज अकेले जाके देखते हैं। वो चीज मैं कर चुका हूँ करने के लिए, बट एक एक्सपेक्टेशन होता है ना अपने पुराने फ्रेंड से कि बिल्कुल वो बिल्कुल थोड़ा सा तो केयर करे इस चीजों पे, गौर करे। देखिए ये बहुत आपने अच्छी बात करी, और यही एक्सपेक्टेशन की कल वाले सेशन में भी हम बात कर रहे थे ना। बिल्कुल, जहां जहां एक्सपेक्टेशन होगी ना, वहां वहां मुझे बार बार अपने नाक के बल गिरना पड़ेगा। और हम गिरते हैं, ऐसा नहीं है कि हम नहीं गिरते हैं, बहुत गिरते हैं। तो एक गुजारिश कहूंगी आपसे, है ना, अगर हम अपना ध्यान रखना चाहते हैं, अपने आप को बार बार नाक के बल नहीं गिराना चाहते, तो क्या हम इस चीज को देखना शुरू कर सकते हैं कि जब भी मैं एक्सपेक्ट करता हूं करती हूं, मैं हमेशा अपनी नाक के बल गिरती हूं। तो मैं कब तक ये अत्याचार अपने ऊपर करूंगी? और शायद इन्हीं कारणों के, मतलब जो पुराने फ्रेंड थे उन्हीं के साथ रहने के चक्कर में शायद मैंने अभी कॉलेज लाइफ में उतने फ्रेंड नहीं बनाए हैं। हाँ जी जी, तो उस चीज का भी मेरे को अफसोस रहता है। जी, जी। तो और इनके साथ रहने से ना मतलब थोड़ा सा ऐसा हो जाता है कि मैं जैसा इनके साथ पहले था, जिस टाइप का हम लोग का बिहेवियर था वैसा ही रहे, तो उसी हिसाब से सिर्फ फ्रेंडशिप चलती रहे, वैसा मेरे को फील होता है। समझ रही हूँ, मैं बिल्कुल समझ रही हूँ आप जो कहना चाह रहे हैं, और मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगी आपके साथ कि मेरे साथ भी ऐसा हुआ। शायद इसी चक्कर में मैं ग्रो भी नहीं किया। सॉरी, बिल्कुल करने के लिए। बिल्कुल, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। देखिए अभी क्या हो रहा है ना, अभी क्या हो रहा है कि मेरा पूरा जो दिमाग है वो पूरे के पूरे पास्ट से भरा हुआ है। कि मेरा रिलेशनशिप इस बंदे के साथ कैसा हुआ करता था। अब उस पास्ट के होने के कारण हो क्या रहा है कि अब जो मेरे को नया समय मिल रहा है अपने साथ, कि अब रिलेशनशिप बिल्कुल वैसा नहीं है जो पहले था, थोड़ा सा बदल रहा है। बदलना भी चाहिए, जीवन का तो नाम है बदलाव, है ना। तो अब मेरे में क्या खड़ा हो रहा है, मेरे में बार बार रेजिस्टेंस खड़ी हो रही है कि ये बदल कैसे रहा है, ये बदल कैसे रहा है, ये बदलना नहीं चाहिए। तो इसकी जगह क्या मैं ये देख सकती हूँ कि हाँ दिख रहा है कि बदल रहा है, तो क्या पता इसमें भी कुछ शुभ होने वाला हो, कुछ नया तरीके का रिलेशनशिप हो जाएगा। जरूरी नहीं है बिल्कुल वैसा हो जो मेरे दिमाग में पिक्चर है। क्या पता कुछ नए तरीके से अब ये दिखने लगे ये रिलेशनशिप सेम उसी बंदे के साथ, है ना। तो उसमें आप क्या करेंगे, उसमें आप अपने आप को भी जगह देंगे कि जो अब खाली समय आपके पास मिल रहा है आपको, क्योंकि उतना समय अब आपको उनको उनके साथ व्यतीत नहीं करना पड़ता, उस खाली समय का आप अपने जो चीज आप अपने लिए करना चाहते हैं, जो चीज आपको जॉय देती है, खुशी देती है, जो आपको लगता है ये बहुत अच्छा है मेरे लिए करना, है ना, मुझे अच्छा लगता है जब मैं अपने साथ होता हूँ और इस जगह अपना टाइम स्पेंड करता हूँ, क्या पता इन चीजों के लिए आप जगह बन रही है नहीं। तो क्या इस तरीके से भी देख सकते हैं, है ना, कि इंस्टेड कि रोएं उस रिलेशनशिप को लेके कि अब वो पहले जैसा क्यों नहीं रहा, उसकी जगह क्या हम ये भी इस तरीके से भी देख सकते हैं कि अच्छा रिलेशनशिप दिख रहा है बदल रहा है और मेरे को अपने लिए बहुत खाली समय मिल रहा है, तो मैं क्या करना चाहूंगा इस खाली समय के साथ, और मैं थोड़े दिन देखता हूँ कि क्या पता ये कुछ सुंदर ही हो रहा हो ये रूप, है ना, जो भी नया रूप होने वाला है। तो इसकी भी थोड़ी सी स्पेस दीजिए अपनी जीवन में, इस नए के अनफोल्डमेंट की थोड़ी सी स्पेस दीजिए, है ना। और फिर आप देखिए, फिर होता क्या है कि जब हम हल्की सी जगह बनाते हैं ना कुछ नया होने के लिए, तो ये जो भारीपन आपको फील हो रहा है पुराने के चले जाने का, ये आप देखेंगे ये नए नई खुशबू से भरेगा।
तो थोड़ा सा दर्द सहिए, मुझे पता है दर्द है, दर्द होता है कोई भी, जैसे देखिए ना पुरानी अगर कोई भी हैबिट छूटती है, मान लीजिए मेरे को स्मोकिंग की हैबिट है ना, मैं एक दिन में 50 पीती हूं अगर, तो मैं है ना इमेजिन कीजिए कि पीती हूं, तो मैं एक दिन में अगर अब मैं 10 पे आने की कोशिश करूंगी, मेरे को दर्द होगा, दुख होगा। सही तो ऐसा ही होता है हमारे रिलेशनशिप्स में, जब वो चेंज होने लगते हैं ना, तो दर्द होता है, दुख होता है, क्योंकि उसकी आदत नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है कि उसमें कुछ अशुभ हो रहा है, तो उस दर्द से निकलिए, आप में पूरी हिम्मत है कि आप उस दर्द से निकल सकते हैं और नए के लिए थोड़ी सी जगह बनाएं जीवन में, है ना, कि नया रूप ले रहा है रिलेशन, तो नया भी हो सकता है, और उस जो खाली समय में, जो खाली समय में जो मिला है, मैं उसको कैसे अपने जीवन में लाना चाहूंगा, उसमें क्या करना चाहूंगा मैं उस खाली समय में। तो इस तरीके से आप थोड़ा अगर विचार विमर्श करें अपने साथ, तो कुछ नया मुझे, होगा, कुछ नया होगा। हाँ मैंने लगभग सारे ही रिलेशन में ऐसा कर रखा है, फिर शायद मतलब पुरानी चीजों को मैं छोड़ ही नहीं पा रहा हूँ, मतलब मैं आगे ही नहीं बढ़ा हूँ काफी टाइम से। देखिए, अब ये कितनी सुंदर बात है कि आप इस चीज को देख पा रहे हैं, हम में से अधिकांश लोग देख नहीं पाते, वो 80 साल की पूरा जीवन वो पास्ट में ही जीते रहते हैं, है ना। आपके साथ एक बहुत सुंदर चीज हो रही है कि आप इन चीजों को देख पा रहे हैं कि मैं तो पुराने में ही जिया जा रहा हूं। अब ये जो आप में जो है, जो बैठ के ये देख पा रहा है, हाँ, वो बिल्कुल नया है, वो पुराना नहीं है। वो जो समझ है ना, इंग्लिश में उसको अंडरस्टैंडिंग कहते हैं, वो आपकी बिल्कुल नई नवेली है, उस पे कोई दाग धब्बा नहीं है। उसको थोड़ी जगह दीजिए जीवन में, तो आप देखिए बदबू की जगह खुशबू होगी, है ना। या एनीवन वांट्स टू शेयर ऑन दिस। या इफ आई मे, सो मेरे को भी बेसिकली व्हेन यू नो यू गाइस वर डिस्कसिंग दिस प्रॉब्लम विद चेंज, राइट, लाइक व्हेन थिंग्स आर वर्किंग फॉर अस, लाइक एक तरीके का हमारे साथ एक सिचुएशन हमें कंफर्टेबल लगती है, देयर समथिंग इन मी व्हिच डजंट वांट इट टू चेंज, राइट, लाइक आई हैव हैड सम पास्ट एक्सपीरियंसेस, आई हैव हैड फन, हमने साथ में यू नो कुछ ऐसे पल बिताए हैं जो कि मेरे को बहुत प्रेशियस हैं, तो ऐसे लगता है कि हाँ बस ये अच्छा एक फ्रेंडशिप थी, एक रिश्ता था, और बस ये ना बदले, राइट, बिकॉज समवेयर कहीं ये बॉलीवुड मूवीज और ऐसी चीजों से भी हमारे में यू नो कि यू नो चड्डी बड्डी यार्स के भाई 80 साल तक भी वो साथ में बैठ के ही सेम यू नो काइंड ऑफ रोमांटिसिज्म चल रहा है, बट समहाउ लाइफ में ऐसा बहुत रेयर होता है, बिकॉज चेंज is you know the only thing, the change is the only constant in our life. तो उस हिसाब से आप देखिए कि अगर आप मतलब मैं अगर अगेन यू नो वी इट्स लाइक सो अमेजिंग कि सबकी स्टोरीज में ऑलमोस्ट सेम तरीके की चीजें होती हैं. अगर मैं अपने लाइफ से ये मैं रिफ्लेक्ट करूं कि जब मुझे ये रियलाइज हुआ कि सब चीजें बदलती हैं, तो यू नो फिर नेक्स्ट टाइम जब मुझे मौका मिला तो मैंने जो चीज मुझे हित की अपने लिए लग रही थी ना, मैं उस दिशा में गई, मतलब रादर देन दैट कंपनी व्हिच आई थॉट इज फॉर एवर एंड आई कैन डू 10 थिंग्स बिकॉज यू नो आई वॉन्टेड टू गो ऑन फॉर एवर, आई स्टार्टेड डूइंग मोर ऑफ द थिंग्स व्हिच आई वॉन्टेड टू डू, सो दैट जब कुछ नहीं रहे, मतलब नॉट इन अ नेगेटिव वे कि मैं अपना साथ नहीं छोड़ा टाइप्स ना, कि किसी और का साथ पकड़ने के लिए, किसी और का हाथ पकड़ने के लिए अपना साथ नहीं छोड़ा, तो आई फील दैट वॉज माई लर्निंग, एवरीथिंग चेंजेस विच इज ट्रू एंड या सो आई गेस वही चेंज का वो आपने वो तो आप वहां तक पहुंच ही गए थे वैसे, विच इज अ वेरी ब्यूटिफुल रियलाइजेशन के मुझे चेंज से या बदलाव से, विच इज अगेन वेरी कॉमन, जो हमें लगता है कि हाँ बस कुछ फियर ऑफ न्यू या आई डोंट नो ओवर एसोसिएशन विद द ओल्ड जो है सब में ही ऑलमोस्ट है ना, मतलब इट्स समथिंग दैट वी ऑल रियलाइज फॉर आवर सेल्व्स, और ऐसा नहीं है कि 10 लोग रियलाइज करते हैं और 10 लोगों का चेंज नहीं होता, मतलब 100 में से 100 दैट ये दे गो थ्रू दिस विद डिफरेंट फेजेस, अभी भाई आया उसके बाद गर्लफ्रेंड या पहले गर्लफ्रेंड होगी उसके बाद बीवी आएगी, यू नो इट्स लाइक वी ऑल हैव टू गो थ्रू दोस थिंग्स, एंड यू नो हम लोगों को भी ऐसा होता है कि फिजिकली
फेजेस होते हैं राइट, लाइक कई बार कोई बंदा बिल्कुल सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बन जाते हैं, देन वी आर लाइक आई डोंट एंजॉय हिज कंपनी एनी मोर. तो अपने को भी हमें एक वो फ्रीडम देनी चाहिए, और दूसरे को भी जब इतना क्लियरली दिख रहा है तो यू नो अगेन रास्ते तो बहुत हैं, एंड इतने इंटरेस्ट्स हैं जो कि हम यू नो लॉट ऑफ टाइम बिकॉज ऑफ अ पर्टिकुलर कंपनी हम उनको फॉलो ही नहीं करते. और वही जैसे मोनिका वाज सेइंग, जो खालीपन आ जाता है, दैट्स रियली ब्यूटीफुल, बिकॉज नाउ यू कैन से ओके आई हैव दिस टाइम, आई कैन सिट हियर एंड जस्ट स्क्रिप्ट कि व्हाट इज हैपनिंग, और मे बी आई कैन गो एंड स्टार्ट लर्निंग गिटार व्हिच आई ऑलवेज वांटेड टू डू. और कुछ भी जब हम एक न्यू चीज एक्टिविटी लाते हैं तो यू नो न्यू कंपनी बनती है, न्यू सर्कल बनता है, उसमें एक न्यूनेस आ जाती है. तो आई थिंक दैट्स या थैंक यू फॉर शेयरिंग. Yes, Sambhav. So, मैं इसी चीज़ पे एक चीज़ शेयर करना चाहता था कि so I have this person in my life and I considered him very like a good like a best friend, but he never I realize कि मैं बहुत ज़्यादा expect कर रहा था कि he should stay with me, he should be a part of my life also. But he is very ambitious and he is going on with his worldly affairs and jo bhi cheeze wo kar raha hai, to wahan wo mujhe hurt ki feeling deta tha ki I am so sincere about him and he is not that sincere and he is not reciprocating in the same manner as I am. To fir wahin pe jab spirituality se thoda sa hua inter matlab samne aayi cheeze, to tab pata chala ki how can you determine कि सामने वाला बंदा कैसे आपके साथ बिहेव करेगा. तो एवरीबॉडी हैज गॉट अ फ्री विल एंड सारे लोग एक अलग पर्सनालिटी सेट के साथ पैदा हुए हैं या एक्वायर किए हैं, तो हाउ इज इट पॉसिबल कि वो आपके चलाए चलें. तो ये रियलाइजेशन मुझे जब हुई तो धीरे धीरे एक्सेप्ट करने में दिक्कत आई, लेकिन अब अभी भी वो ऑनगोइंग प्रोसेस है. बट या दैट थिंग इज गोइंग ऑन कि भाई हाउ कैन यू कंट्रोल द आउटकम ऑफ बिहेवियर ऑफ अ पर्टिकुलर पर्सन, हाउ कैन यू डू दैट. तो वो चीज थोड़ी रियलाइज मतलब थोड़ी चीजें यू हैव टू यू नो शव इट डाउन योर गट, और थोड़ी चीजें आपको अपने आप पता चलती हैं, बट इट्स अ ग्रेजुअल प्रोसेस ऑफ अंडरस्टैंडिंग कि यू कम टू टर्म्स विद इट. बहुत सुंदर. यस यस संभव. यू नो कुछ हम में एज वी वर डिस्कसिंग ऑल ऑफ अस, कुछ है जो पकड़ के रखना चाहता है ना, पुराने जो जहां पे मुझे पता है कि हमेशा ऐसा ही होगा, है ना, उसको पकड़ के रखना चाहता है. और ऐसा हो सकता है कि कुछ सुंदर मोमेंट्स हमने जिए हो लोगों के साथ, और हमें गलत भावना गलत चीज हमें ये लगने लग जाती, हमें लगता है कि जो सुंदरता हमने महसूस करी किसी बंदे बंदी के साथ, हमें लगता है कि वो बंदा उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है ना. अब हम ये देखें कि वही बंदा जिसके साथ मैंने बहुत सुंदर पल गुजारे हैं, बहुत बार वो मेरे सामने होता है और ऐसी कोई आई एम नॉट यू नो रियली फीलिंग टू मच लव टुवर्ड्स दैट पर्सन. तो अगर हम देखें तो ऐसा है नहीं कि कोई भी बाहरी चीज या इंसान हमें उस प्यार का या एक वननेस का अनुभव कराता है, कुछ और ही चीज है जो होती है ना? लेकिन हमें लगता है कि हमेशा यही बंदा मेरे को बार बार यू नो उस प्यार का अनुभव कराए, तो दिमाग उसको पकड़ के बैठ जाता है, और उस पकड़ने में हम कितना तड़पते हैं ये हम सबको पता है, हम सब तड़पे हुए हैं, है ना. तो हम सबने वो टेस्ट की हुई है वो तड़प, जब हम पुरानी किसी इंसान को या जो अब मूव करना चाह रहा है, जो जिसकी प्रायोरिटीज चेंज हो रही है, मे बी ही इज मूविंग अ सिटी, मे बी ही इज फाउंड न्यू फ्रेंड्स, ही डज नॉट वॉन्ट यू एनी मोर, तो हमें फिर वो दर्द के थ्रू थोड़ा निकलना पड़ता है कि यू नो अब क्या करें, वो सुंदरता छूट रही है. लेकिन एज वी वर शेयरिंग की जो अब खालीपन आ रहा है, क्या मैं उसे नई सुंदरता से भर सकता हूँ, है ना. तो अक्षत जी, इस बारे में हम सोच सकते हैं कि ऐसी कौन सी जगह है जो आपको नेचुरली यू फील इंक्लाइंड. कुछ लोग हैं जिनको आर्ट की तरफ इंक्लिनेशन होता है, कुछ लोग हैं जिनको गाने की तरफ, म्यूजिक की तरफ, मे बी ट्रैवलिंग की तरफ. और जब ऐसे रिश्ते चल रहे होते हैं जो आपका बहुत समय लेते हैं, तो वो हम एज तरू और शेयरिंग की हम उसमें टाइम नहीं दे पाते. तो अब क्या हम अपने आप को रीडिस्कवर करना शुरू कर सकते हैं, जो अब खाली समय है उसमें
कुछ ऐसा जॉयफुल करना शुरू कर सकते हैं जो हम हमेशा से करना चाहते थे, एक टेंडेंसी थी उसकी तरफ, इंक्लिनेशन था, बट कर नहीं पा रहे थे ना, ओइंग टू जो भी चल रहा था जीवन में. तो इन चीजों पे हम थोड़ा रिफ्लेक्ट कर सकते हैं. Monica, there's another term that you use, phrase which I really like, is like person independent activity. Yeah, yeah. Like somehow हमारा जो ये culture है उसको encourage नहीं करता है, but it's really beautiful to have something, even one thing in your life, which is person, any other person independent which you enjoy, that really changes the game. अपने से आप बहुत closeness उसमें बदलती है. And one more thing I would want to share, which is very interesting. That the topic for this week's Circle of Harmony on Wednesday is also past. So मुझे काफी हैरानी हो रही है कि how you know it's like कितना कहाँ से वो similarities or same situations आ जाती हैं कि how we cling to the past and how we can never you know go in the future if we keep staying behind. वो तो logically इतना logical लगता है right कि अगर पीछे ही बैठे रहेंगे तो आगे बढ़ेंगे कैसे, और फिर भी हम वहीं बैठे होते हैं और सोच रहे होते हैं कि यही you know this is my struggle in my life. You know हम सबको ही नयनेस न्यूनेस की तलाश तो हम सबको रहती है ना, कुछ नया हो जीवन में. और मजे की बात है कि तब भी हम इतना ज्यादा पकड़ पकड़ के रखना चाहते हैं पुराने को, एज तरु वाज शेयरिंग कि चाहिए न्यू, कुछ नया हो जीवन में, कुछ एडवेंचर हो, कुछ रोमांचक हो, लेकिन तब भी बार बार जाते कहाँ पे हैं, ओइंग टू हैबिट बार बार पुराने को पकड़ लेते हैं, बार बार पुराने को पकड़ लेते हैं. और उसके पीछे भी एक दिखता है कुछ कि बार बार पुराने को इसलिए पकड़ लेते हैं कि पुराने जो अब पुराना लगता है उसने कभी ना कभी कुछ नया भी दिखाया था, है ना. लेकिन अगेन वो नया तो अब पुराना हो गया, लेकिन जो अब नया होने वाला है या हो सकता है उसको हम होने ही नहीं देते कभी, क्योंकि अभी जगह ही नहीं है. पूरा जीवन ही पुराने से भरा हुआ है, पुरानी सोच, पुराने विचार, पुराने लोग. बार बार पुराने लोग भी अगर हैं, ऐसा कोई लोग पुराने नहीं होते हैं, बट हमारी सोच उन लोगों के बारे में पुरानी हो जाती है, तो वो फिर बदबू मारती है, यू नो, और जीवन में फिर भारीपन फील होता है. यस तरु, यू वांट टू शेयर? नो, इट वाज महिमा हु हैड अनम्यूटेड. आई डोंट नो. अच्छा, महिमा, यू वुड लाइक टू शेयर? Hi, I am Mahima. I'm coming first time, but I have seen your recorded sessions and I really like those. I don't know what's it called, but मतलब मैंने पहले भी ऐसे सेशंस किए हैं, पर बाहर मतलब उसमें इंडिया के लोग नहीं आते और मुझे पता भी नहीं था कि इंडिया में ये सब भी हो रहा है. तो पहली बार अच्छा लग रहा है हिंदी में बात करके. तो हाँ, मतलब मैं पहले सोचती, मुझे नहीं पता कितना शेयर कर सकते हैं, पर मैं करूँगी बाउंड्रीज रखते हुए. मैं पहले, मुझे लगता था कि मतलब जो एडिक्ट होते हैं या वो होते हैं जो अल्कोहल या सिगरेट वाले, और मेरे को शुरू से मम्मी पापा ने कहा था वो गंदे लोग होते हैं. तो मैंने कभी छुआ ही नहीं, पर अब बड़े होके समझ आ रहे कि मैं एक एडिक्ट हूँ. मैं फूड एडिक्ट हूँ, मैं सोशल मीडिया एडिक्ट हूँ, मैं रिलेशनशिप एडिक्ट हूँ, मैं मनी एडिक्ट हूँ. मतलब और कोई फर्क नहीं है मुझ में और उनमें जो मतलब दिन की 10 सिगरेट पी रहे हैं. और यही जब लॉकडाउन हुआ तब मुझे समझ आया कि मतलब जैसे बीच में कोरोना हुआ था तो आई कुडंट टेस्ट, और मुझे समझ आया मुझे खाए बिना खुद को खुश रखना ही नहीं आता. तो फिर मेरे को ये एनोनिमस प्रोग्राम्स पता चले, जैसे अल्कोहलिक्स एनोनिमस से ही शुरू हुए हैं, तो मैंने कोडिपेंडेंट्स एनोनिमस, लव एडिक्ट्स एनोनिमस, ओवर ईटर्स एनोनिमस शुरू करा. और हाँ, अभी मैं उनकी मीटिंग्स जाती हूँ और 12 स्टेप प्रोग्राम्स कर रही हूँ. और हाँ, धीरे धीरे समझ आ रहा है क्या किया है अब तक. मतलब हाँ, रिलेशनशिप भी ऐसे एडिक्शन जैसी है
मेरे को कोई पसंद आता है मैं खुद को भूल जाती हूँ, जैसे मतलब हाँ वही जैसे अल्कोहलिक दारू पीता है मैं वैसे रिलेशनशिप में जाती हूँ, मैं सब भूल जाती हूँ, मैं लड़के के पूरी वो ऑब्सेस्ड हो जाती हूँ, बिल्कुल ही पति परमेश्वर टाइप वाली लड़की बन जाती हूँ, और मतलब बिल्कुल ही क्या हो जाता है मुझे नहीं पता क्या हो जाता है किसी रिलेशनशिप में जाती हूँ मैं सब भूल जाती हूँ, और फिर ब्रेकअप से बहुत डर लगने लग जाता है, और तो मैंने छोड़ दिया। मतलब जब से टीनेज हुई थी बहुत सारे क्रशेस आए थे, आसानी से आए थे, अब छोड़ दिया सब, सिंगल हो गए हैं हेल्दी खाना शुरू कर दिया, फिर समझ आया शॉपिंग भी नहीं एडिक्शन है, पता नहीं क्या सेल की आदत लगी, अमेज़न की आदत लगी, वो छोड़ा, फिर इंस्टाग्राम फेसबुक छोड़ा मतलब ऐसे पूरी लेसा पेंडेमिक आया तो सारी लाइफ चेंज हो ही गई, अब सोबर इंसान हूँ मैं, पर ऐसे लगता है कि मतलब मेरे को अपने बारे में जो चीजें पता थी वो सारी एडिक्शन से रिलेटेड थी, मतलब मुझे नहीं होता कि मैं सोबर होके क्या हूँ मतलब जैसे मैं बहुत हंसती रहती थी और बहुत एक्सट्रोवर्ट थी, और मुझे समझ आ रहा है कि मैं वो तभी थी कि मैं लड़कों को अच्छी लगूँ, मतलब वैसे मैं जब सोबर हो गई तो मैं बहुत इंट्रोवर्ट हूँ मतलब, या जैसे मुझे कुकिंग का बहुत शौक था और खाने का शौक था, पर अब लग रहा है कि जब मैंने ये फूड एडिक्शन छोड़ी है तो वो भी शायद मेरे शौक नहीं है, मतलब ऐसा लग रहा है कि मतलब मेरी नई आइडेंटिटी क्या है, मतलब मैं सोबर होके क्या करना होता है मुझे और मेरे को। हाँ मतलब मैं शायद जवाब नहीं मांग रही, मैं बस ऐसे ही हवा में बोल रही हूँ कि अभी ऐसी वो पता नहीं मुझे क्लीशे लाइनें होती हैं वो जो मूवीज होती हैं क्वीन वीन टाइप की, कि लड़की सिंगल होके खुद को ढूंढने चली है टाइप का, जो मैं देख के मजाक उड़ाती थी मेरे साथ सच में हो रहा है, लाइक मैं बिल्कुल वो बिल्कुल हीरोइन टाइप बन गई हूँ, और हाँ ठीक है हो गया मेरा, थैंक यू। ब्यूटिफुल शेयरिंग महिमा, एंड थैंक यू फॉर बींग सो करेजियस, यू नो आप वॉट अ ब्यूटिफुल रिकग्निशन एंड ऑब्जर्वेशन ऑफ योर लाइफ, यू नो, एंड दिस ऑब्जर्वेशन पावर दैट ऑल ऑफ अस हैव, द पावर ऑफ सीइंग क्लियरली वॉट इज हैपनिंग, यू नो, दिस इज ऑलवेज अनटेंटेड बाय अवर लाइफ एक्सपीरियंसेस। ये चीज है हम सब में जो हमेशा नई है, ये दिस पावर ऑफ सीइंग, पावर ऑफ नोइंग थिंग्स एज दे आर, पावर ऑफ अंडरस्टैंडिंग, ये ऐसी चीज है कि ये कभी भी इस पर कोई दाग नहीं लग सकता। अगर हमें लगता है कि अडिक्ट होके हमारे ऊपर कोई दाग लग जाता है, इस अंडरस्टैंडिंग पे, इस पावर ऑफ क्लैरिटी पे कोई दाग नहीं लग सकता। पहली बात तो ये, यू नो, आई एम नॉट आंसरिंग यू एट ऑल बिकॉज देर वॉज नॉट एनी क्वेश्चन फर्स्ट ऑफ ऑल, आई एम जस्ट रिफ्लेक्टिंग वॉट यू हैव शेयर्ड, बिकॉज वॉट यू हैव शेयर्ड इज experienced by so many of us, virtually all, you know, each one of us. Second thing, you know, the point of addiction. Hame lagta hai, first of all, there is a shame about addiction. You know, if I am alcohol addict, food addict, or jo bhi agar material cheezon ki main addict hu, shopping addict, and now somebody is telling, or I am getting to know it myself, that, oh my God, I am an addict. To sabse pehle ek shame aati hai. कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उस शेम की इतनी ज्यादा जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर आप जीवन देखें हम सबका, तो आपको देखा गया तो हम सभी अडिक्ट हैं, वी आर ऑल अडिक्ट, यू नो, आई एम अडिक्टेड बैडली टू माय स्टोरी, आई एम अडिक्टेड टू माय थॉट पैटर्न्स, आई एम अडिक्टेड टू, एज यू सेड, माय रिलेशनशिप्स। वो दिखता नहीं है, अगर मैं थॉट पैटर्न्स में अडिक्ट हूं, नोबडी कैन से ही इज एन अडिक्ट, है ना, दिखेगा नहीं वो, but we are all self-obsessed, you know, hard, really obsessed with me and my story. So there is no difference between a person who is an alcohol addict, as you are sharing so beautifully, ki unme aur mujhme ab mujhe koi farak nahi dikhta. Aur ye ek bahut beautiful recognition hai. Why? Because now whenever I want to talk or relate with a person who is so-called criminal, hai na? I'll be on the same ground as that fellow, है ना? तो सारी बुराइयां मैंने अपने में देखी हैं, तो मेरे को तो उससे, बंदे से बात करने में बिल्कुल तकलीफ नहीं हो रही,
मुझे ऐसा कहीं नहीं लग रहा कि वो बहुत निचले तल का इंसान है और मैं बहुत एलिटिस्ट क्लास की इंसान हूँ, कहीं भी नहीं लग रहा. सो इट हेल्प्स अस, दिस रिकॉग्निशन दैट यू शेयर्ड विच इज सो ब्यूटिफुल, दिस हेल्प्स अस टू कनेक्ट एट अ ग्राउंड लेवल विद पीपल विच वी आर यूजली नॉट एबल टू कनेक्ट. एंड देन यू टॉक्ड अबाउट ऑब्सेशन अबाउट रिलेशनशिप्स, है ना, और उसमें भी यही होता है कि रिलेशन व्हेन दिस फॉलिंग इन लव हैपेंस फॉर द फर्स्ट टाइम, यू नो, इट अपीयर्स सो ब्यूटिफुल, देयर इज समथिंग रियली पावरफुल अबाउट दैट, बिकॉज इन देयर एज यू सेड आई लूज माई सेल्फ, है ना. और यूजुअली हम इतने ऑब्सेस्ड रहते हैं अपने आप से, अपने आप को टॉलरेट ही नहीं कर पाते हम, लेकिन फॉलिंग इन लव में क्या हो रहा है, एज इफ आई एम आई सीज टू एग्जिस्ट फॉर सम टाइम, कुछ समय के लिए मैं नहीं हूं. और जब ये मैं के पास वापस आना पड़ता है तो हम इसको टॉलरेट ही नहीं कर पाते हैं, है ना, अपने आप को स्टैंड ही नहीं कर पाते, झेल ही नहीं पाते. और फॉलिंग इन लव में बार बार इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि वहां एकदम से बार बार ये डिसोल्यूशन फील होता है दैट आई एम नॉट आई सीज टू एग्जिस्ट. बट उसके लिए हमें दूसरों पर डिपेंडेंट रहना पड़ता है, बार बार वी विल हैव टू फॉल इन लव, है ना. So can this happen without any dependency on other person? That I am there all by myself and there is also this feeling of intimacy with myself without the presence of any other person. Now other person may come, relationships may happen, hai na? But now I'll not be dependent for my happiness on that other person because main apne saath itni intimate hoon, apne saath itni close hoon ki mujhe ऐसा नहीं लगता कि सिर्फ वही बंदा मुझे खुशी दे सकता है, मैं अपने साथ भी खुश हूं. सो दीज वर जस्ट कमिंग फ्रॉम यू नो दिस सो मच दैट यू शेयर्ड, यू नो, एंड आई वुड इनवाइट रिफ्लेक्शंस फ्रॉम एनीवन इफ यू हैव टू शेयर और कनेक्टेड विद योर लाइफ व्हाट महिमा हैज शेयर्ड. I have some things to say if nobody else is speaking. First of all, you know, we have so many circles, but I would say that this was so beautiful. The honesty, the awareness, the attention in the sharing, the choice of words use kare ki mummy papa ne sikhaya tha, you know, gande log the, but I discovered ke, you know, ke main apni conditioning se upar hoon. Mujhe jo bataya gaya, maine dekha wo sach nahi tha. And very few of us can do this, you know, and especially at a young age, ke, to question and then to see ke, nahi, that wasn't true because it wasn't true for me. So, bahut hi beautiful sharing. Ke, I know jab hum kisi situation mein hote hain, koi bole badi achhi situation hai, to gussa hi aata hai ke kya hai, but matlab, yeah, and you know, ek cheez maine jaise, like Monica was saying, ke, you know, we all are addicts to something or the other, hamari ek image. मेरा पास्ट, मेरा फैमिली, मेरी एक पोजिशन, बट यू नो इट्स लाइक जैसे आप कह रहे थे कि पहले मैं वो थी, फिर मैंने सोचा मैं वो भी नहीं हूँ एंड स्टफ. जैसे हम लोगों को हमेशा बताया जाता है कि हमें एक बनना है, कि जैसे एक रेज्यूमे है और उस पर ये हूँ मैं, ये मेरी स्ट्रेंथ, ये वीकनेस, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये जॉब और बस यही, और अब मुझे इस पर स्टिक करना है. बट जैसे जैसे यू नो वी ग्रो अप, तो हमें दिखता है कि आई एम नॉट वन, यू नो आई एम मैनी, कि मैं वो भी हूँ जिसको खाना पसंद है, और मैं वो भी हूँ जो नई यू नो हेल्दी खा के भी खुश है, मैं वो भी हूँ हु बिकम्स लाइक अ यू नो आई डोंट नो व्हाट वर्ड यू यूज्ड इन अ रिलेशनशिप, सती सावित्री और आई डोंट नो व्हाट, बट मैं वो भी हूँ जो इंडिपेंडेंट भी रह सकती हूँ. तो जब हम अपने आप को, जब मतलब मैंने अपने आप को ये फ्रीडम दी कि मुझे किसी इमेज या किसी डेफिनेशन में फिट होने की जरूरत नहीं है, so that was a very beautiful expansion of myself. ki ha matlab you know people might feel ki are koi consistency nahi hai, but consistency rakhe ki zindagi jiye, you know. So yeah, so again like really beautiful sharing and thanks so much for joining us, it was a pleasure to have you. मोनिका जो आप शेयर कर रहे थे ना, मुझे तो उससे वो जब भी मेट की करीना कपूर याद आ गई कि मैं अपनी फेवरेट हूँ, यू नो काइंड ऑफ अ थिंग, कि ऐसा अगर हम बन सकें कि शी डिड एवरीथिंग राइट, शी रैन अवे, शी फेल इन लव, शी डिड दिस दिस दिस, ट्रेन्स पकड़ी, ये करा, सब कुछ करा, बट सबसे ज्यादा किसके साथ मजा आता है, मुझे खुद के साथ, यू नो दैट अगेन इट्स सच अ ब्यूटीफुल स्टेट टू बी. थैंक यू. थैंक यू.
Yeah, I know someone who watches it again and again. Yeah, you know, there is something really beautiful about honesty, and that's what we saw just right here, you know, as Akshat was sharing, now Mahima shared, you know, there is something very, very beautiful about honesty. और हमें लगता है कि हम अपनी गंदगी शेयर कर रहे हैं, हमें लगता ऐसा है कि हम अपनी गंदगी शेयर कर रहे हैं, एंड दैट इज वाई वी फील फर्स्ट ऑफ ऑल अ गिल्ट एंड अ शेम एंड हेजिटेशन. बट हमें पता भी नहीं लगता कि जो भी हम सो कॉल्ड गंद भी शेयर करते हैं, वी शेयर इट ऑनेस्टली, देर इज सो मच ब्यूटी अबाउट इट, एंड वो गंद गंद रहता नहीं है जब हम उसको शेयर कर देते हैं. Now this would be the difference between fake and real, Akshat, you were asking. You know, this is the difference between what is fake, what is real. This is real. This is real. When we are honest with our movements, मेरे अंदर क्या बात चल रही है, अच्छा, you know, ये विचार विमर्श हो रहा है, and मैं तो ये सोचती थी, अब ये, this is what is real. And when we are trying to fool ourselves, that is fakeness. या मेरे को बस यही, जैसे कि बात अभी तनु ने भी की कि बचपन से ही हमारी जो कंडीशनिंग है वो इस तरीके से होती है कि हमको अच्छा पढ़ना है, अच्छी डिग्रीज लेनी है और एक जॉब पकड़ के एक स्टेबल लाइफ की तरफ जाना है. ये हर एक इंडियन फैमिलीज में यही मेंटेलिटी बचपन से ही 5 से 6 साल की उम्र से हमारे कहीं ना कहीं साइकी में डल चुका होता है. तो मेरे साथ भी यही सेम था. तो बट द थिंग वाज, जब मैं अपना मास्टर्स खत्म करके मैंने जॉब लिया तो 2 साल के बाद मेरे को मेरी जॉब में कुछ भी अच्छा लगना ही बंद हो गया. तो मैं ये समझता था कि मैं ये सिर्फ क्यों कर रहा हूँ. तो उस क्यों का जवाब सिर्फ ये आता था क्योंकि मेरे को पैसे चाहिए, क्योंकि ये EMI भरनी है, ये इस चीज की इंस्टॉलमेंट देनी है, ये है वो है, फाइनेंशियल सिक्योरिटी होना जरूरी है, फैमिली वाले क्या बोलेंगे. बट 1 साल और कहने के बाद जब मुझे पता लगा कि नहीं, दिस इज जस्ट किलिंग मी, दिस थिंग कैन नॉट लास्ट फॉर लॉन्ग, क्योंकि इससे आई एम नॉट, अपार्ट फ्रॉम द मॉनिटरी बेनिफिट आई एम नॉट गेटिंग एनीथिंग. तो जब मैंने वो जॉब को छोड़ा, आई स्टार्टेड ट्रैवलिंग, आई स्टार्टेड रीडिंग बुक्स अकेले में, नाउ आई गो टू ओपन माइक्स, आई डू स्टैंड अप कॉमेडी, आई जॉइन अ थिएटर. करेंटली मॉनेटरी बेनिफिट जो मुझे जॉब में मिल रहा था उसका आधा भी नहीं है, लेकिन क्या मैं लाइफ जी रहा हूँ? बहुत ज्यादा, बहुत बहुत ज्यादा. पैसे के मामले में मॉनेटरी बेनिफिट देखा जाए, जितना मैं जॉब में कमाता था उसके मुकाबले कुछ भी नहीं है, लेकिन क्या मैं खुश हूँ? अल्टीमेट आंसर बिल्कुल. क्या मुझे ये लाइफ पसंद है? बिल्कुल. क्या मुझे रोज उठ के वो काम करना जो मैं अब कर रहा हूँ वो मैं चाहता हूँ करना? बिल्कुल चाहता हूँ. तो ये एक जो फैमिली की कंडीशनिंग, या फैमिली की भी नहीं, उनके पहले भी जो उनको कंडीशनिंग होती है ये उसी का इफेक्ट होता है. लेकिन कहीं ना कहीं आपको जाके ये बैरियर्स को तोड़ना और ये मेंटल स्टिग्मा हटाना कि मुझे यही करना है, लोग चाहे कुछ भी बोले, चाहे घर वाले कुछ भी बोले, लेकिन मुझे इस पे जाना है, तो वो एक स्टेप लेना सबके लिए लाइफ में जरूरी बहुत होता है. क्योंकि अगर वो नहीं लोगे तो मुझे नहीं लगता कि कभी भी अपनी एक्चुअल वर्थ हम अपनी लाइफ टाइम में समझ पाएंगे. तो बस यही मेरा एक थोड़ा सा शेयरिंग था. थैंक यू सो मच आकाश, वेरी एम्पावरिंग, यू नो, एंड इट टेक्स अ लॉट ऑफ करेज एज यू आर शेयरिंग, है ना, लॉट्स ऑफ करेज की जो जो मुझे सिखाया पढ़ाया गया है कि जीवन इसलिए जीना है ताकि जॉब हो, फैमिली हो, सेटलमेंट हो, उस सबको नेगेट कर देना और ये देख पाना कि अगर मैं आज खुश नहीं हूँ, मुझे वो आगे आने वाला फ्यूचर नहीं चाहिए जो ये प्रॉमिस कर रहा है. इट टेक्स अ लॉट ऑफ करेज एंड वी ऑल डिजर्व टू टेक अ स्टैंड फॉर दैट करेज, है ना. वी ऑल डिजर्व दिस डेली गेटिंग अप इन द मॉर्निंग एंड नॉट फीलिंग लाइक यू नो कि जीना ही क्यों है. मतलब वो फेजेस भी अपने लिए जरूरी हैं, मुझे लगता है वी ऑल हैव टू गो थ्रू दोज फेजेस आल्सो, बट इट्स अ ब्लेसिंग इफ वन कैन हैव अ लाइफ वेयर एवरी डे वन वांट्स टू गेट अप इन द मॉर्निंग एंड वॉक द पाथ दैट वन इज वॉकिंग. इट्स रियली ब्लेसिंग.
ना मुझे एक चीज ये जो स्ट्राइक करी कि यूजुअली हमको ये सिखाया जाता है कि इतना सब कुछ करो क्योंकि उसके बाद तुम मजे कर सको, यू नो, लाइक अर्न सो मच मनी सो दैट यू कैन बी हैप्पी, डू दिस सो दैट यू कैन बी हैप्पी, कि कहीं पर आई डोंट नो हाउ दैट हैपेंड, आई फाइंड दैट लाइक अनबिलीवेबल कि हम भूल ही गए कि अगर मैं बिना कुछ करे हैप्पी हूं तो वो तो बहुत ही इट्स ब्यूटिफुल, बट समहाउ व्हेन आई डू दैट एवरीबडी लाइक आकाश वाज शेयरिंग क्रिटिसाइजेस मी कि अरे अरे तू अभी स्ट्रगल करना, मतलब अभी नहीं स्ट्रगल करेगा तो बाद में, यू नो, व्हेन यू नीड मनी, व्हेन दिस विल हैपन दैट विल हैपन, देन व्हाट विल यू डू एंड हाउ विल यू हैव फन इफ यू आर ऑलवेज हैविंग फन राइट नाउ एंड दे डोंट लुक के आई एम हैविंग फन राइट नाउ. मतलब ये कैसे हुआ आई डोंट नो, बट आई फाइंड इट वेरी इंटरेस्टिंग कि ये दिखता क्यों नहीं है, ये खुश हूं, यू नो, दैट्स इनफ कि आगे के यूजफुलनेस में जो मैं पढ़ा रहूंगा उसका क्या फायदा है पता ही नहीं, यू नो, वट एवर, बट या थैंक यू, इट वॉज अगेन रियली ब्यूटिफुल टू, मतलब टू एक्चुअली मीट समबडी लाइक वर्चुअली हु हैज डन सो मच एंड हैज चेंज्ड हिमसेल्फ फॉर, यू नो, दैट हैप्पीनेस is really nice. So honor to again meet you. Thank you. नो एज यू सेड कि कैसे वी कीप ऑन मिसिंग द वेरी ऑब्वियस, है ना, जो आपने बताया कि इतनी, आई थिंक इसी को शायद डिवाइन कॉमेडी कहते होंगे, आई डोंट नो, मे बी अ पार्ट ऑफ इट. कि जस्ट टू रीइटरेट ऑन व्हाट तरु यू शेयर्ड, बिकॉज आई थिंक इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कि अभी मैं अनहैप्पीनेस को सह लूं कि आगे जाके फ्यूचर में हैप्पीनेस मिल जानी है. और अभी जो अनहैप्पीनेस सह रही हूं और उसकी वजह से अनहैप्पी हो रही हूं उसको मैं कंप्लीटली इग्नोर कर दूं, है ना, कि जो करना चाहती हूं वो नहीं कर रही. क्यों नहीं कर रही? क्योंकि आगे आके फ्यूचर में हैप्पीनेस मिलेगी. और मजे की बात यह है कि हमको दिखता है अखबारों में कि लोग मरते हैं, ऐसा नहीं है कि यू नो ऑल वी हैव इज ऑब्यूटरीज इन न्यूज़पेपर, राइट? पीपल डाई, यू नो, एंड वी हैव नो आइडिया हाउ लॉन्ग वी आर हेयर टू लिव, राइट? Still, we don't see, as Saru was sharing, keep on missing the obvious fact, and we keep on living as if for a ghost-like future, which actually never comes. It never comes. You know, ask those people who have been married for so many years and have children also, and who have been thinking ki main apni zindagi tab jiyunga jab mera bachcha settle ho jayega. Ab bachche ke bachcha bhi ho gaya, lekin abhi bhi aapko lagta hai ki wo settle nahi hua. तो अभी भी देर इज दिस हैंकरिंग आफ्टर यू नो सम एक्सटर्नल हैप्पीनेस इज गोइंग ऑन एंड वी आर मिसिंग द इनहेरेंट हैप्पीनेस विच इज प्रेजेंट विद अस ऑल द टाइम, है ना. उसके लिए हमको किसी पे भी डिपेंडेंट रहने की जरूरत नहीं है. उसके लिए एज आकाश वॉज शेयरिंग, आई जस्ट नीड टू टेक अ स्टैंड फॉर माई हैप्पीनेस एंड यू नो वॉट आई वॉन्ट टू डू इन लाइफ, माई लाइफ. अमेजिंग. मोनिका, जो आप शेयर कर रहे हो उसपे एक और मजे की बात यह है कि जो अभी मैं दुख झेल रहा हूँ या दैट सफोकेशन एंड फ्रस्ट्रेशन कि मुझे अपने आप को पुश करना पड़ रहा है हर रोज ऑफिस जाने के लिए, उसको हम एक सेक्रेटनेस और एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का नाम देकर कि हाँ हाँ ये तो एक, यू नो, यू आर बींग अ परफेक्ट सिटीजन ऑफ द सोसाइटी, एक वो एक फेक ताज पहना देते कि वाह वाह कोई हो तो मेरा बेटा देखो, यू नो, सुबह जाता है 8 बजे 12 बजे आता है, कितना मेहनती है. और वही जो फ्यूचर जैसे आप कह रहे हो जो कभी आएगा ही नहीं फॉर श्योर, उसके लिए तुम बस पिसते रहो पिसते रहो पिसते रहो. एक्चुअली वही बात है ना कि अगर मैं इसको सेक्रेडनेस का ताज नहीं पहनाऊं तो कोई करेगा क्यों? तो कौन बेवकूफ होगा जो करेगा? और हम हैं, हम सब बेवकूफ हैं जो करते भी हैं, जब तक बेवकूफ रहें कि उनकी बातों में आ जाए. और वही है ना कि हमें कुछ ना कुछ मिल रहा होता है ना. अगर कोई बंदा मुझे कह रहा है तू तो बड़ा रेस्पॉन्सिबल बंदा है ना, तो हम उस अप्रिसिएशन के चक्कर में कि हाँ मुझे ये ताज पहनाया जा रहा है, क्योंकि हम हमेशा दूसरों से अप्रूवल ही सीख करते हैं, तो ये पता लग रहा है कि चलो इसी बहाने इन्होंने मुझे ऑनर करना तो शुरू किया, तो चलो मैं ये स्ट्रगल झेल लेता हूँ. लेकिन जब ये बंदा जगना शुरू करे कि भैया नहीं चाहिए तुम्हारा ऑनर, मुझे जिंदगी जीने दो, है ना, तब पता लगता है कि क्या खो रहे थे, है ना, उस ऑनर के चक्कर में, उस ताज के चक्कर में.
एक्चुअली सबसे पहले तो हमको ये जो सफरिंग है ना, इसको एक नेसेसिटी नहीं मानना चाहिए कि सफरिंग नेसेसरी नहीं है। अगर मैं आज सफर कर रहा हूँ उसका मतलब ये नहीं है कि ये जरूरी है और इट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ। नो इट्स नॉट। मुझे सफर ही नहीं करना, मैं क्यों अपने आगे के 10 साल के लिए अपने 10 साल बर्बाद करूं, लेकिन मुझे आज खुश नहीं हूं, मैं 10 साल बाद मैं शायद जिंदा भी नहीं रहूंगा, मुझे क्या पता। तो मैं क्यों ना आज अपना ठीक करूं। ठीक है, उसके लिए हमको सबसे पहले तो अपना एक इम्यून सिस्टम बना लेना चाहिए कि हमें दूसरों की बातों से फर्क नहीं पड़ना चाहिए सबसे पहले तो। बहुत सुंदर। क्योंकि जब तक हम दूसरों की बातों से हमें फर्क पड़ता रहेगा, हम कभी भी खुद के लिए तो कुछ कर ही नहीं पाएंगे। तो सबसे पहले तो अपना एक वो गार्ड बना लो कि ठीक है, सोसाइटी मेरे बारे में जो सोचती है, मेरे घर वाले मेरे बारे में जो सोचते हैं, सोचने दो। लेकिन मैं अगर आज खुश हूं और मुझे लगता है कि जो मैं कर रहा हूं उससे मेरे को खुशी मिल रही है, तो वो बहुत है। तो सफरिंग को एज अ बहुत बड़ी चीज मान लेना कि नहीं, अगर मैं 10 बजे ऑफिस निकल के 12 बजे घर घुसूंगा, 1 महीना 2 महीना तो वो ही रिस्पेक्ट मिलेगी, और अभी रिस्पेक्ट नहीं मिल रहा है, वो इम्यूनिटी तो हमको देखो चाहिए ही होगा, क्योंकि सोसाइटी इज लाइक दैट। वो हमें नीचे खींचने के लिए ही बैठे हैं सब। एवरी वन इज रेड टू पुट समबडी इज डाउन। तो अपना एक वो जो गार्ड, जैसे मैं बार बार बोल रहा हूँ कि लोगों की बातों का फर्क पड़ना और इन्फ्लुएंस खत्म हो जाना सबसे जरूरी मेरे हिसाब से वो है। वो नहीं होगा तो एक्चुअल पाथ पे आप कभी भी नहीं चल पाओगे। वेरी वेरी एम्पावरिंग अगेन आकाश, थैंक यू सो मच फॉर व्हाट यू आर शेयरिंग। यू नो आई थिंक तरु, यू रिमेम्बर देयर वाज दिस थिंग ना यू हैड शेयर्ड वंस, दैट वन हैज टू लूज रिस्पेक्ट इन ऑर्डर टू रियली लिव लाइफ, समथिंग लाइक दैट यू हैड शेयर्ड, है ना? कुछ ऐसा आपने शेयर किया था ना एक बार, द डे यू लूज रिस्पेक्ट। हां, what was that? So basically there was a quote from Sri Sri, like I was a AOL follower in another lifetime, I don't know 15 years back, but ek bar unke ek book mein maine ye padha tha about respect, ki the day you lose respect is the day you start living, because you know you don't now have to pretend to be what you are not and you can actually live. Abhi mujhe exactly nahi yaad, rather you know hum ek तो ये कुछ बस बने रहना चाहते हैं और उसके लिए हम इतना कुछ करते हैं कि सब लोग हमें बनाए रखें और मेरी इमेज बनी रहे, वो जब टूटेगी तो वो बहुत शुभ दिन है। ब्यूटीफुल, यस यस यस। नो आई थिंक एज आकाश वाज शेयरिंग, इतना सुंदर, यू नो आकाश आपने जो शेयर किया दैट we don't have to make suffering a part of our life, you know, this is so beautiful. And I have just submitted an article on exactly the same thing, that suffering does not have to become a way of life. And we all deserve this kindness towards ourselves, not to suffer, you know, to be so sensitive to my own self that I don't deserve to suffer, I don't have to suffer. You know, agar itni sensitivity aa jaye mere mein, कि नो मैटर वॉट पीपल से अबाउट मी, नो मैटर वॉट सोसाइटी इज टेलिंग मी, आई नो दैट सफरिंग इज नॉट नेसेसरी फॉर मी, आई कैन लिव अ लाइफ राइट नाउ इन द मिडल ऑफ ऑल द नेगेटिविटी दैट मे बी देयर, वेयर आई नीड नॉट सफर ईच डे ऑफ माई लाइफ। आई थिंक दिस इज एन एक्ट ऑफ ट्रू काइंडनेस टूवर्ड्स अवर सेल्व्स, है ना, एन एक्ट ऑफ सेल्फ लव, एंड वी ऑल डिजर्व टू हैव दिस मच ऑफ लव टूवर्ड्स अवर सेल्व्स, है ना। हमको अपने आप को ना हर्ट करने की बहुत आदत पड़ जाती है, we keep on hurting ourselves, inflicting suffering on ourselves, ki log keh rahe hain to unke approval ke liye kar do, suffer ho lo, you know, papa ne keh diya, mummy ne keh diya, sibling ne keh diya, biwi ne keh diya, kisi ke bhi kehne mein aa gaye aur apne aap ko tadpana shuru kar diya, hai na, aur kahin na kahin un baaton ko hum khud hi manna shuru kar dete hain. So if we can, yeah, yes Akshat, yeah, you know, to if we can look at this and we can see that it is not necessary, I can begin to live my life right now, you know, today, I don't have to wait for some other future to happen, I think that would be really so beautiful, and we all deserve that beauty, you know, all of us deserve that beauty, no one of us here is there to suffer and deserves suffering. Yeah, thank you for sharing. So I would say
let's take 5-10 minutes to wind up. If there are any more reflections, any more sharings by any one of you. I have just one last quick comment over this while you were sharing. You know, jaise ab hum, when we say talk about Subhash Chandra Bose, we talk about Bhagat Singh, Chandrasekhar Azad, like ab hamare jaise parents and all, jab unke bare mein baat karte hain, so there's so much respect, right? They were freedom fighters, fighting for the country, fighting for their freedom. But agar jab main apni freedom mangta hun, to mujhe bol diya jata hai, you are selfish. Hai na, matlab, it's like us time pe to unko bhi shayad bola hi hoga ki, you know, kind ke parivar nahi dekh rahe ho, wo nahi dekh rahe ho, khali apni zid mein lage rahe ho. But kitni zaruri hai ye zid, jisse ki main azadi mein jee sakun. So, you know, this thing of like selfish or doing something which is not society ki usse responsible ya wo binding, jaise Akash was sharing na, ki community develop karni hi padegi. Knowing that what you are doing is right. Because abhi ab aap, you know, you cannot just pretend to be blind in the city of blind. Your eyes are open. So yeah, that's... Yes, beautiful. I think there's so much to learn from the freedom struggle, you know, for each one of us. It is always very empowering to hear whenever, you know, I see you sharing about that. Yeah. Yes, Mahima. So you can share your number. Yes, thank you for sharing. So we can keep you in loop. We can put you on one group where all these sessions, upcoming sessions, or even recordings are shared. So Akshat is there on that group. I have added Akshat yesterday only. And Akash, if you are interested in future also, or if you're interested right now, you can give your number to us and okay. Then we can add you on the group where we keep sharing on future sessions. Yeah? Sure. Thank you. So, yeah. So thank you all for sharing. And it was really beautiful to have you honestly reflect and share about our own life, you know, that we live. And it's beautiful that whenever we begin to honestly look at our life without any shame, without any guilt, and even looking at shame and guilt with honesty, something really magical transpires. You know, something new unfolds, and we all deserve that newness in life. So more power to all of you here, more power to each one of us, and yeah, stay in touch for the future sessions. Thank you for being there, Akshat, Akash, Mahima. Yeah. Thank you. Thank you. Bye. Bye. Bye.